अल्लाह ताला को पता है कि हम कितने गुनाहगार हैं। अगर अल्लाह ताला लोगों के गुनाहों की वजह से उनको पकड़ने लग जाएं, तो जमीन पर एक जानदार भी चलता हुआ ना छोड़े। Everyone will die। ये अल्लाह ताला की रहमत है कि आपको मोहलत दे रहे हैं। हम जिंदा ही इसीलिए हैं कि शायद अल्लाह ताला हमें और ढील दे रहे हैं कि ऐ मेरे बंदे वापस आ जा मेरे पास। क्या पता तूने कल सुबह देखनी है कि नहीं देखनी, क्या पता तुझे शाम देखने को मिलेगी कि नहीं मिलेगी, मेरे पास लौट आ। अगफिर लकुम, मैं तेरे गुनाहों को मुआफ कर दूंगा, और ये गारंटी है रब की तरफ से।